5 चीजें आपका बलगम बढ़ाएंगी अगर आपको है बलगम वाली खांसी। आलू, चावल, मीठा, दूध और दूध से बनी हुई चीजें, और फाइनली फ्राइड फूड। मत खाइए वो तेल वाले घी वाले पराठे या ज्यादा तेल और घी वाली सब्जी। ये बलगम को ज्यादा बढ़ाएगा, ज्यादा रेशा बनेगा और खांसी लंबी खींचेगी। धन्यवाद।